Good morning, my dear student, and welcome all of you. Dear student, in my previous video, we have discussed about writing and legacy life. Writing and legacy of the Mesopotamian people, where we have read about their opportunities, Mesopotamian people opportunities, what was their contribution for the world, we have read. And we have also discussed about their mathematical knowledge, about their astrological knowledge, arithmetics. These are all we have discussed in my previous video. If you will read the writing and legacy life, that paragraph, where you find the various information that they were aware of the lunar eclipse, solar eclipse, they mention and they noted down the every and each incidents which happened. I mean to say that the astronomical changes, jo khagoli parivartan hote the, jo akashi parivartan, surya ki gatiyan, surya ki cheezein, mudra nakshatron ke dasha और दिशाएं, इन सारी चीज़ों को उन्होंने नोट किया, लिखा. एंड आल्सो वी हैव डिस्कस अबाउट द कैटेगरीज ऑफ द स्टूडेंट. हमने स्टूडेंट की कैटेगरी पे भी बात की. हमने उनसे कहा कि कई तरीके के स्टूडेंट्स थे और वो लोग कुछ रिकॉर्ड कीपर थे, कुछ कॉपी करने का काम करते थे. अगर आप यहाँ से इसको देखें ध्यान से, तो नन ऑफ दीज मोमेंटस ऑफ मेसोपोटामियन अचीवमेंट्स would have been possible without writing and the urban institution of the scholars, where students read and copied earlier written tablets, and where some wise were trained to become not record keeper for the administration but intellectual who could be built on the work their precedents. कहता है कि students केवल कॉपी करने के लिए नहीं थे, या प्रशासन के लिए उनको दक्ष नहीं बनाया जा रहा था, स्किल नहीं बनाया जा रहा, बल्कि उसमें से कुछ स्टूडेंट्स इसलिए भी तैयार किया जाता था कि वो अपने प्रीडेसर्स, अपने पूर्वजों की जो ज्ञान है उसको आगे बढ़ाएं, उसके ज्ञान को और ज़्यादा फ्लोरिश करें. फिर हमने देखा कि इन सारी चीज़ों के लिए उन लोगों ने काफ़ी काम किया. ये सब चीज़ें हम आपके प्रीवियस टॉपिक पढ़ चुके हैं. टुडे वी विल डिस्कस योर नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट द लाइब्रेरी एंड अर्ली लाइब्रेरी. व्हाई वी आर गोइंग टू रीड दिस पैराग्राफ, बिकॉज इन दिस पैराग्राफ वी aware about that they were very curious to obtain the knowledge, and they also set a library, एक स्थापित किया उन्होंने पुस्तकालय, जिसमें उन्होंने इसकी चीज़ों को काफ़ी अच्छे से प्रिजर्व और सुरक्षित किया. आइए देखते हैं क्या कहता है आपका ये पैराग्राफ. एन अर्ली लाइब्रेरी इन द आयरन एज, द असीरियंस ऑफ द नॉर्थ क्रिएटेड एन एम्पायर एट Again, I am explaining this paragraph. In the Iron Age, the Assyrian of the North created an empire at its height between 720 and 610 BC that stretched as far west of Egypt. The state economy was now
a predatory one extracting labor and tribute in the form of food, animal, metal and craft items from a vast subject population. The great Assyrian king, who had been immigrants, acknowledged that southern region, Babylonia, as the center of high culture and the last of them, Assurbanipal, 668 to 627 BC, collected a library at his capital, the Nineveh. In the north, he made great effort to gather tablets on history, epics, Oman literature, astrology, hymns and poems. He sent his scribes south to find old tablets, because scribes in the south were trained to read and write in school, where they all had to copy tablets by the dozen. There were towns in Babylonia where huge collection of tablets were created and acquired fame. And although Sumerian ceased to be spoken after about 800 BC, it continued to be taught in school through vocabulary texts, sign list, bilingual Sumerian and Akkadian tablets, etc. So even in 1650 BC, cuneiform tablets written as far back as 200 BC were intelligible, and Assurbanipal's men knew where to look for early tablets for their copies. Copies were made of important texts such as the Epic of Gilgamesh. The copier starting his name and writing the date. Some tablets ended with a reference to Assurbanipal. रेफरेंस क्या है ये मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा, आप इन चीज़ों को देखिएगा क्या कह रहा है, कैसे कह रहा है. मोर इम्पॉर्टेंट, देर वॉज कैटलॉगिंग बास्केट ऑफ टेबलेट्स वुड हैव ए क्लेट लेवल दैट रीड अ नंबर ऑफ टेबलेट्स अबाउट एक्सोरिज्म रिटन बाय एक्स Assurbanipal's लाइब्रेरी had total of some 1,000 text amounting to about 30,000 tablets crowned according to subject. It means we are going to read about very interesting topic, an early library of the Mesopotamia. My dear student, author want to inform you about that the library and their importance. इन चीज़ों का collection था, किन चीज़ों की informations थी library में, इन सारी बातों को explain करना चाहता था. author कहता है कि iron age में northern part of Assyria के लोगों ने एक साम्राज्य की स्थापना की जो 720 टू 610 बीसी तक अपनी उन्नति, अपने चरम पे फ्लोरिस हुआ. ये साम्राज्य इजिप्ट तक फैला था. दैट स्ट्रेचेज एज फॉर वेस्ट एज इजिप्ट, पश्चिम में इजिप्ट तक फैला था. दैट स्टेट इकोनॉमी वाज नाउ ए प्रेडेटरी वन एक्सट्रैक्टिंग लेबर एंड
tribute in the form of food, animal, metal, and craft items from the vast subject population. The economy of the state was based on looting. राज्य की अर्थव्यवस्था जो थी वो उन दिनों लूट मार की हो गई थी, क्योंकि अधीनस्थ जो जनता थी, प्रजा थी, उनको दबा कर उनसे खाद्य सामग्री, पशु धातु, पशु मेटल्स और विभिन्न वस्तुओं को, क्राफ्ट आइटम्स, शिल्प की वस्तुओं को बेगार और नजराना उनसे, पब्लिक से जबरदस्ती लिया जाता था। ये कहानी क्यों सुना रहा है? अगर आप पूरी चीज को पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा। कह रहा है कि आयरन एज की शुरुआत में नॉर्दर्न असियन प्रांत में जिस राज्य की स्थापना हुई 722 to 610 BC में, वो राज्य काफ़ी बड़ा था। उसकी सीमा पश्चिम में इजिप्ट तक फैली थी। लोग वहाँ के जो थे वो लोग डिपेंड थे। राजा जिसकी पूरी अर्थव्यवस्था, राज्य की पूरी अर्थव्यवस्था लूट मार पे डिपेंड थी, वो लोग वहाँ के लोगों को लूट मारते थे, जनता को, और जनता से भी कई तरह के सामान कलेक्ट करते थे, जिसमें क्राफ्ट के सामान थे, जिसमें धातुएं थी, सोने चांदी थे, और जिसमें ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो कीमती थी लोग लूट के रख लेते थे, उनके जानवर, खाद्य सामग्री, ये सब चीज़ें वो लूट लिया करते थे, और उनसे इसके बाद भी उनसे वो बिगाड़ लेते थे। इट मीन्स अनपेड डेली बेस वर्क, काम बिना मेहनत के, बिना पैसे दिए हुए उनसे काम लेते थे। अब देखिए, बड़े बड़े असीरियाई जो शासक हुए, जो बाहर से आके यहाँ बसे थे, जो साउदर्न बेबुलोनिया कहता है कि द ग्रेट असीरियन किंग्स हु हैड बीन इमिग्रांट्स एक्नॉलेज्ड दैट द साउदर्न रीजन बेबुलोनिया एज द सेंटर ऑफ हाई कल्चर एंड द लास्ट देव असुर बनीपाल 668 to 627 BC। कह रहा है कि जो असीरियाई शासक बाहर से आए, बाहर से आकर यहाँ बसे थे, जो दक्षिणी बेबुलोनिया को उच्च, हायर कल्चर सेंटर मानते थे, उनमें से जो उनका आखिरी राजा था वो असुर बनीपाल था, जो उत्तर में स्थित अपनी राजधानी नीनवे में एक पुस्तकालय की स्थापना की। ध्यान दीजिएगा, पर्टिकुलर थिंग्स विच आई एम डिस्कसिंग हियर, दैट असुर बनीपाल वाज द फर्स्ट किंग हु एस्टेब्लिश द फर्स्ट लाइब्रेरी इन देयर कैपिटल नीनवे इन 668 to 627 BC। दैट इज द वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अराइज दैट वेन द फर्स्ट लाइब्रेरी इमर्ज्ड and where and by whom, you have to write their answer. Asur Banipal 668 to 627, the in their capital Ninwai established the first library in the world. duniya mein pehli library ki sthapna wo karta hai Asur Banipal. kehta hai ki wo rajdhani jo banaya usne, जो अपने को वेल कल्चर्ड सेंटर के रूप में डेवलप किया था अपने राज्य को, उसने नॉर्थ में उसकी अपनी कैपिटल थी नीनवे, वहीं उसने पहली बार एक लाइब्रेरी की स्थापना की। इस लाइब्रेरी में उसने इतिहास, हिस्ट्री, इपिक, महाकाव्य, ऑस्पिशियस लिटरेचर, शकुन साहित्य, कहता है ज्योतिष विद्या, स्तुतियों और कविताओं की पट्टिकाओं को इकट्ठा करने का बहुत प्रयत्न, और उसमें सफल भी रहा। उसने अपने लेपिकों को, अपने राइटर्स को साउथ में पुरानी पट्टिकाओं का पता लगाने के लिए भेजा था, क्योंकि दक्षिण में लिपिकों को विद्यालयों में पढ़ना लिखना सिखाया जाता था, इसलिए उसने साउथ भेजा जहाँ से उसको रिटेन एविडेंस मिले और उसको वो लाइब्रेरी में प्रिजर्व करे। इट मीन्स विच टाइप ऑफ बुक्स वॉज कलेक्टेड बाई असुर बनीपाल फॉर देयर लाइब्रेरी, दैट इज मेंशन हियर। प्लीज सी दैट लाइन, इस लाइन को ध्यान से देखिए, आपको समझ में आए। कहता है कि
ही कलेक्टेड लाइब्रेरी एट हिज कैपिटल निनवई इन द नॉर्दर्न. ही मेड ग्रेट एफर्ट टू गैदर टैबलेट्स ऑन हिस्ट्री, इपिक्स, द ओमेन लिटरेचर्स, एस्ट्रोलॉजी, हाइम्स एंड पोएम्स. एंड उसने उसके लिए क्या एफर्ट किया? ही एफर्टेड, ही सेंड देयर मैसेंजर्स, ही सेंड देयर पीपुल टू कलेक्ट द टैबलेट्स ऑन विच सच टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन मेंशन. दे सेंड हिम द साउदर्न पार्ट ऑफ द सिटी. ही बिलीव दैट द साउदर्न पार्ट ऑफ सिटी द इंटेलेक्चुअल पीपुल लिव देयर. देयर स्कूल वाज देयर, देयर इंस्टीट्यूशन वाज देयर. उनकी स्कूल, उनकी चीज साउथ में थी. टू फाइंड ओल्ड टेबलेट्स बिकॉज द स्क्राइब्स इन द साउथ वेयर ट्रेन टू रीड एंड राइट इन स्कूल्स. वर ह्यूज कलेक्शन ऑफ टेबलेट्स वर क्रिएटेड एंड एक्वायर्ड फेम. उसका मानना था कि साउथ में लोग वो पढ़ने के लिए, लिखने के लिए तैयार किया जाता था. बड़े पैमाने पर वहाँ टेबलेट्स मिलेंगे इस तरह के, और इन सारे टेबलेट्स को कलेक्ट करके वो अपनी लाइब्रेरी में रखने की बात करता. ठीक वैसे ही जैसे आज किताबों के लिए लाइब्रेरी में दूर दूर तक क्षेत्रों में मंगाया जाता है. आगे कहता है कि एंड ऑल्दो द सुमेरियन सीज टू बी स्पोक आफ्टर अबाउट 1800 BC, it continued to be taught in schools through vocabulary text, sign, list, bilingual, Sumerian and Akkadian tablets, etc. So, even in 1650 BC, cuneiform tablets written as a look for early tablets are their copies. कहता है क्योंकि दक्षिण में जो लोग लिखने और पढ़ने के लिए उनको स्पेशली तैयार किया जाता. कहता है बेबीलोनिया में ऐसे भी नगर थे जो पट्टिकाओं पे, जो टेबलेट्स पे विशाल संग्रह तैयार किए जाने और प्राप्त करने के लिए मशहूर थे. कहता है हालांकि 1800 BC के आसपास या उसके बाद जो सुमेरियन लैंग्वेज बोली जानी बंद हो गई, लेकिन विद्यालयों में, स्कूल्स में उनके वोकैबुलरीज, उनके साइन, उनकी साइन लिस्ट, बाइलिंगुअल सुमेरियन और कैडियन डिटेल्स टैबलेट्स पे मेंशन थे. टैबलेट्स के माध्यम से पढ़ाई जाती थी. इसीलिए 650 BC के आसपास वो 2000 BC पुरानी यूनिफॉर्म मेथड में लिखी गई टेबलेट्स को पढ़ने और समझने का प्रयास किया और उसे भी कंपाइल करा के अपने लाइब्रेरी में रखा. और असुरवरी पाल के आदमी ये जानते थे कि पुरानी पट्टिकाओं और उनकी प्रतिकृतियों को कहाँ खोजना और प्राप्त करके जा सकता है. वो इस बात से भी वाकिफ थे. कहता है गिलगमेश के महाकाव्य जैसी महत्वपूर्ण पट्टिकाओं, गिलगमेश का महाकाव्य, यू आर ऑल्सो अवेयर अबाउट दैट, द हिस्ट्री ऑफ गिलगमेश, द स्टोरी ऑफ गिलगमेश, इपिक ऑफ गिलगमेश विच वॉज मेंशन ऑन द 12 टेबलेट्स, 12 पट्टिकाओं पे लिखी गई थी वो चीज़ें. कहता है वो तैयार की गई थी, इनकी प्रतियां तैयार करने वाले अपना नाम और डेट भी उसमें मेंशन करते थे. कुछ टेबलेट्स पे, टेबलेट के अंत में असुरवरी पाल का भी उल्लेख मिलता है, जहाँ असुरवरी पाल कहता है कि आई असुरवरी पाल किंग ऑफ द यूनिवर्स, किंग एज असीरिया ऑन होम द गॉड्स द बेस्ट वेड वास्ट इन द इंटेलिजेंस हु कुड एक्वायर द रिकंडाइट डिटेल्स ऑफ द स्कॉल एजुकेशन इरेडक्शन. आई रोट डाउन ऑन द टेबलेट्स द विजडम ऑफ द गॉड्स एंड आउट ऑफ टेम्पल ऑफ माई गॉड द नबू एट द नेनवे फॉर माई लाइफ एंड द वेल बींग ऑफ माई सोल एंड टू
सस्टेन द फाउंडेशन ऑफ माई रॉयल थ्रोन। कहता है गिलगमेश की महाकाव्य जैसी पट्टिकाओं को प्रतियां तैयार की गई, जहाँ असुरबनिपाल ब्रह्मांड कहता है कि असुरबनिपाल ब्रह्मांड का सम्राट, असीरिया का शासक, जिसे देवताओं ने विशाल बुद्धि प्रदान की है, जिसने विद्वानों के पांडित्य के गूढ़ ज्ञान को प्राप्त करने के लिए सफलता प्राप्त की। कहता है कि मैं असुरबनिपाल जो इतना बुद्धिमान हूँ कि मुझे भगवान ने इतना दिमाग दिया है कि मैं विद्वानों के जो ज्ञान है उसको कंपाइल करूं, उनकी जो रहस्यमयी ज्ञान है उनको भी मैं समझ सकता हूँ, समझने की सफलता है प्राप्त कर ली मैंने। कहता है मैंने देवताओं के बुद्धि विवेक को पट्टिकाओं पे लिखा, मैंने उन चीज़ों को मेंशन किया जो गॉड्स के नॉलेज में थी, मैंने पट्टिकाओं की जांच की और उन्हें संग्रहित किया, मैंने उन्हें 99 थे तब इष्टदेव नाबू के मंदिर में पुस्तकालय में भविष्य के उपयोग के लिए रखा। नाबू के मंदिर मतलब इट मीन्स टेम्पल में यहाँ लाइब्रेरी है, यहाँ ध्यान दीजिएगा, टेम्पल प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द मेसोपोटामियन कल्चर। द प्रीवियस पैराग्राफ आल्सो वी हैव डिस्कस अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ टेम्पल जिगुरत, देयर आर द मल्टी स्टोरी इन द कंपाउंड ऑफ द टेम्पल, देयर आर द वेरियस इकोनॉमिक एक्टिविटीज हैपेंड एंड फ्लोरिश, एंड हियर आल्सो वी आर रीडिंग that the library also in the compound of the temple। Asurbanipal खुद कह रहा है कि हमारे मैं अपने राजधानी निनवे में अपने देवता नाबू के मंदिर में पुस्तकालय की स्थापना करा रहा हूँ, मैं देवताओं की बातों को पट्टिकाओं पे टेबलेट्स पे लिखवा रहा हूँ, मैं असुरबनिपाल ब्रह्मांड का शासक हूँ, असीरिया का महान सम्राट हूँ। और कहता है कि हम भगवान ने एकदम प्रखर बुद्धि दी है, इंटेलेक्चुअलिटी, स्कॉलर हूँ मैं, विद्वान हूँ मैं, खुद अपनी बात कर रहा है, अपनी बढ़ाई कर रहा है। कहता है मैंने निनवे स्थित अपने इष्टदेव नाबू के मंदिर के पुस्तकालय में भविष्य के उपयोग के लिए रखा था, और अपने जीवन के लिए, अपनी आत्मा के कल्याण के लिए और अपने शाही सिंहासन के नींव को मजबूत बनाए रखने के लिए मैंने इस तरह की व्यवस्था की। लास्ट लाइन जब कहता है वो कि अपने इस कार्य को जस्टिफाई करता है कि मैंने ये काम क्यों किया, तो कहता है कि मैं इस काम को इसलिए किया क्योंकि अपनी आत्मा के कल्याण के लिए और अपने रॉयल थ्रोन के लिए, रॉयल थ्रोन के फाउंडेशन को मजबूत करने के लिए मैंने ये लाइब्रेरी बनाई, ये चीज़ों को कंपाइल करवाया, सेट कर। इन चीज़ों की बात यहाँ पर डिटेल की गई। आगे कहता है कि इससे भी महत्वपूर्ण काम था इन पट्टिकाओं की सूची तैयार करने, इन टेबलेट्स की डिटेल्स तैयार करने, और ये डिटेल्स इसके लिए बास्केट रखी जाती थी जिसमें टोकरी, जिससे बास्केट्स में कई सारे टेबलेट्स को रखा जाता था और उस पर मिट्टी का एक लेबल लगा दिया जाता था, मिट्टी के लेबल पे ये मेंशन कर दिया जाता था कि क्या है, किसका है। जैसे आज हम लिख देते हैं कि ये साइंस अलमीरा, ह्यूमनिटीज़ अलमीरा, कॉमर्स अलमीरा, तो ये जो हमने लेबल लगा दिए, इस तरह के लेबल असीरियन लाइब्रेरी में दिखता है, उन लोगों ने इन टेबलेट्स को बास्केट पर रखा और बास्केट पे लेबलिंग की मिट्टी के टेबलेट्स से। दैट इज़ द वेरी इंपॉर्टेंट अंडरस्टैंडिंग। Imagine that during that time, what they think about that? How can they manage the particular tablets and particular baskets? इस basket में कौन सी tablet होगी और किस basket को कैसे रखना है, इन चीज़ों के बारे में आप अगर कल्पना करिए, सोचिए, तो आपको इन चीज़ों को काफ़ी आश्चर्यचकित कर देगा। ये दुनिया की पहली लाइब्रेरी स्थापित हो रही है। फिर उसके बाद कहता है कि एक टोकरी की जो पट्टिकाएं, जो उस पर जो लेबल लगता था वो मिट्टी के अंकित थे, इसमें असंख्य पट्टिकाएं थी, उनके जो
सब्जेक्ट मिल सकते हैं उस पर। सब्जेक्ट क्या मिल सकते हैं, अगर देखिए आप तो कहता है कि सब्जेक्ट उस पर मिल सकते हैं टेबलेट्स अबाउट द एक्सोरिज्म रिटन बाय एक्स असुर बने पाल्स लाइब्रेरी है टोटल ऑफ सम 1000 टेक्स्ट अमाउंटिंग ऑफ द अबाउट 3000 टेबलेट्स द ग्रुप्ड अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट। कहता है कि असंख्य पट्टिकाएं भूत प्रेत निवारण के विषय है अमुक व्यक्ति द्वारा लिखी गई असुर बनी पाल के पुस्तकालय में कुल मिलाकर करीब 1000 टेक्स्ट थे, 1000 ग्रंथ थी और लगभग 30,000 टेबलेट पट्टिकाएं जिन्हें सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग कैटेगराइज किया गया था। इस तरीके से हमने सब्जेक्ट की डिटेल्स देखी, हमने देखा कि किस तरीके से लाइब्रेरी की इम्पोर्टेंस थी उस समय और जिसका विकास उन लोगों ने किया। तो हम यहाँ पे इस चीज़ को समझ सकते हैं, वी कैन वेरी इजीली अंडरस्टैंड दैट द इम्पोर्टेंस ऑफ द लाइब्रेरी इन द मेसोपोटामियन पीपल इन द लाइफ ऑफ द मेसोपोटामियन पीपल दैट वाज वेरी इंपॉर्टेंट। दे वर अवेयर अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ द नॉलेज एंड द नॉलेज इज ऑल्सो कैटेगराइज फ्रॉम द वेरियस पार्ट एक्सरसाइज नॉलेज एस्ट्रोनॉमी मैथमेटिक्स लिटरेचर हिस्ट्री एंड सच टाइप ऑफ मतलब देर आर वेरियस टाइप ऑफ नॉलेज दे नो दे आर क्यूरियस अबाउट टू कलेक्ट इट। आपने देखा सुबनीपाल ने किस तरीके से अपने लोगों को दूर तक भेजा जानकारी कलेक्ट करने के लिए इंफॉर्मेशन के लिए, और वहाँ से वो लोगों ने इंफॉर्मेशन कलेक्ट की ले आए और इन चीज़ों को इन बातों को यदि आप समझें तो आपको क्लिक बहुत बड़ी कल्पना करिए। इस तरीके से हम ये चैप्टर को कंप्लीट कर रहे हैं, आज आपका सेकंड चैप्टर कंप्लीट है। आपको सेकंड चैप्टर में क्वेश्चन आंसर और जो उसकी डेटिंग्स है इसको सेट करना है। आपके नेक्स्ट वीडियो में मैं चैप्टर 2 की एक टॉपिक वाइज नोट्स दे दूंगा डेटिंग के आधार पे। आप इस नोट्स को भी कॉपी में नोट डाउन करिएगा और आप इन चीज़ों को भी देखिएगा, क्वेश्चन आंसर देखिए। जैसे कह रहा है व्हाई डू वी से दैट इट वाज नॉट नेचुरल फर्टिलिटी एंड हाई लेवल ऑफ द फूड प्रोडक्शन दैट वेर काजेज ऑफ अर्ली अर्बनाइजेशन। तो आपको ये कहाँ से लिखना है, आपको थर्ड पैराग्राफ में जहाँ पे मैंने बात किया है कि इम्पोर्टेंस ऑफ द पास्टोरिज्म एंड पास्टोरिज्म जोन, वहाँ से आप इसको देखिए इसका आंसर आपको मिल जाएगा। अगर आप प्रॉपरली चीज़ों को देखे होंगे तो आई होप कि आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आंसर राइट करने में लिखने में। तो इन चीज़ों को समझिए देखिए और लिखने का प्रयास करिए। एंड इफ़ यू हैव एनी टाइप ऑफ प्रॉब्लम डाउट यू शुड डिस्कस मी इन ऑनलाइन क्लास। 13 अप्रैल से हम ऑनलाइन क्लास 11 की भी शुरू कर रहे हैं, तो आप लोग को इसके प्रति थोड़ा अवेयरनेस, आप पढ़िए समझिए, कोई डाउट हो तो उसे पूछिए। आज के लिए इतना ही, ओके गुड बाय एंड टेक केयर।